तो कैसे हो भाई लोग? आई होप अच्छे होगे और अच्छा कर रहोगे अपनी लाइफ में। आई विश यू ऑल द बेस्ट। तो हाल ही में मैंने एक गेम डाउनलोड किया, मैक्स पेन 1। तो मुझे खेलने का मन हो रहा था, तो मैंने जैसे इसको प्ले किया तो इसमें दिक्कत आने लगी कि कट सीन चल नहीं रहा था हमारे। तो जैसे सब लोग करते हैं, मैंने भी वही किया। मैं यूट्यूब में गया, पूरा मेरा 5-10 मिनट का वीडियो, 10 मिनट का वीडियो, कोई 15 मिनट का वीडियो बना रहा है, कोई 20 मिनट का वीडियो बना रहा है। तो मैंने कहा यार, मैंने फिर किया सबका अप्लाई, 2-3 वीडियोस देख के मैंने अप्लाई किया, चल ही नहीं रहा। फिर भी इतने सारे वो लोग बड़े बड़े क्वेरी दे रहे हैं, चल ही नहीं रहा है भाई। तो मैंने कहा यार, फिर मुझे एक फाइल मिली। तो मैंने खुद से रिसर्च किया, इन लोग का तो कुछ काम आया नहीं, तो मैंने खुद से रिसर्च किया तो मुझे मिला। तो तुम लोग इजी क्लिप 1 क्लिक में डाउनलोड कर सकते हो, और तुम्हें बस उसका वो पेस्ट करना है। आई शो यू कैसे करना है। तुम्हें बस ये वाली मैं वेबसाइट दे दूंगा तुमको डिस्क्रिप्शन में, तो तुम जाके बस क्लिक करके यहाँ तुम्हें क्लिक करना है। क्लिक है टू डाउनलोड द साउंड फाइल्स में जाना है तुम लोग को। ये डाउनलोड मांगेगा तुम्हारा, डाउनलोड मांग लेगा, और तुम्हें बस इसको सेव करके डाउनलोड कर लेना है, ठीक है। एज सिंपल एज दैट, ये डाउनलोड हो जाएगा। तो जैसे सिंपली तुम्हारी जैसे डाउनलोड हो जाएगा, तो ये तुम्हारा उसमें आ जाएगा। जस्ट तुम्हें फाइल इसमें क्लिक करना है, ये तुम्हें दिखा देगा। अराउंड 500 MB का है ये फाइल। तो इसको डाउनलोड कर लेना तुम। और साउंड फाइल तुम्हें मिल जाएगा इधर। जैसे ही तुम इसको खोलोगे, तुम्हें बस ये 3 फाइल मिलेंगी, इसको तुम्हें बस कॉपी करना है। कॉपी करना है, कॉपी कर लो। और तुम्हें अपना सिंपली व्हाट यू हैव टू डू इज मैक्स पेन खोलना है। तुम्हें मैक्स पेन की जहाँ भी तुमने अपनी फाइल अपलोड की है, तुम्हें वहाँ खोलना है, और इसको तुम्हें पेस्ट करना है। जैसे तुम देख सकते हो, मैंने ये 3 ऑलरेडी पेस्ट कर चुकी हैं। तुम्हें पेस्ट करना है, और फिर तुम अपना मैक्स पेन खेलो, इंजॉय करो। पूरा आराम से चलेगा, कोई दिक्कत नहीं होगी। तो आई होप तुम लोग को ये वर्कआउट किया होगा तुम्हारे लिए, जैसे मेरे लिए किया। अगर फिर भी कोई दिक्कत आ रही तो मुझे कमेंट में बताओ, दिक्कत नहीं आएगी वैसे। बट आई होप यू द बेस्ट। थैंक यू फॉर वॉचिंग। गॉड ब्लेस यू।